मेहनती रोहन और आलसी सोहन। गांव में रोहन और सोहन दो दोस्त थे। रोहन मेहनती था पर सोहन आलसी था और सब कुछ भगवान भरोसे छोड़ देता था। एक दिन रोहन ने सोहन से कहा, अब हमारा परिवार बढ़ रहा है, हमें घर बनाना चाहिए। सोहन बोला, बात तो सही है, पर करें क्या? रोहन ने सुझाव दिया, चलो साहूकार अमीरचंद से जमीन खरीदते हैं और उस पर खेती करते हैं, इससे फायदा होगा। वे अमीरचंद के पास गए। अमीरचंद ने कहा, 1 बीघा जमीन 2000 रुपए की है। यह सुनकर दोनों उदास हो गए क्योंकि उनके पास इतने पैसे नहीं थे। रोहन ने कहा, क्यों न हम दोनों पैसे मिलाकर जमीन खरीदे और जो भी फायदा हो उसे बराबर बांट लें। सोहन मान गया। अगले दिन उन्होंने जमीन खरीद ली। रोहन ने सोहन से कहा, अब सब ठीक हो जाएगा, तुम चिंता मत करो, भगवान सब अच्छा करेंगे। सोहन बोला, हाँ तू सही कह रहा है, तुम जाओ, मैं भगवान से प्रार्थना करके आता हूँ। रोहन खेतों को जोतने लगा और सोहन भगवान की पूजा करने लगा। शाम को रोहन वापस आया और सोहन से पूछा, तुमने क्या किया? सोहन ने कहा, चिंता मत करो, हमारी फसल बहुत अच्छी होगी, मैंने पूरे खेतों को जोत लिया है, अब बस इसमें बीज डालना है। रोहन चकित था क्योंकि सोहन ने कुछ नहीं किया था। अगले दिन रोहन बीज लेकर खेत पर गया, लेकिन सोहन वहाँ नहीं मिला। वह खुद ही बीज बोकर वापस आ गया। सोहन ने फिर कहा, मैं भगवान की पूजा कर रहा था। सोहन इसी तरह भगवान की पूजा करता रहता था और रोहन खेतों में मेहनत करता रहता था। कुछ ही समय बाद खेतों में बहुत अच्छी फसल हुई। दोनों खुश हुए। सोहन ने कहा, वाह कितनी अच्छी फसल हुई है, यह सब भगवान की देन है। रोहन ने कहा, तुम आज से कटाई शुरू कर दो, मैं भगवान को धन्यवाद देकर आता हूँ। रोहन ने कटाई शुरू कर दी और सोहन ने भगवान की पूजा। कटाई पूरी होने पर सोहन ने कहा, चलो फसल को बराबर बांट लेते हैं। रोहन बोला, बराबर बराबर, मैंने इतनी मेहनत की है जबकि तुमने कुछ नहीं किया, मैंने तो भगवान की प्रार्थना की थी, इसलिए मुझे ज्यादा हिस्सा मिलना चाहिए। इसी बात पर उनमें बहस हो गई और बात लड़ाई तक पहुंच गई। वे गांव के मुखिया के पास गए। मुखिया ने उनकी बात सुनी और सोचने लगे। फिर उन्होंने अपने गोदाम से 2 चावल की बोरियां मंगवाई। उन्होंने कहा, सोहन तुम इन बोरियों से कंकड़ साफ करके कल सुबह वापस आना, जो यह काम पहले करेगा उसे ही फसल का हिस्सा मिलेगा। रोहन पूरी रात जागकर चावल से कंकड़ निकालता रहा।